रहीम, मेरा नाम डॉक्टर आबिद है और मैं एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट और पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। आज हम वालदैन को हार्ट मर्मर के बारे में बताएंगे। ये वीडियो ना सिर्फ ये कि वालदैन बल्कि पीडियाट्रिशियन और पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट के लिए बड़ी अहम है, क्योंकि अक्सर वालदैन बच्चों को लेकर आते हैं। उनका क्वेश्चन ये होता है कि डॉक्टर साहब, इसको हम नॉर्मल चेकअप के लिए लेकर गए थे तो वहाँ पे डॉक्टर को इसके दिल से एक साउंड सुनाई दी है, तो उन्होंने कहा कि ये हार्ट मर्मर है, तो इसके चेकअप कार्डियोलॉजिस्ट से करवाएं और इसका एकोकार्डियोग्राम करवाएं। तो हार्ट मर्मर समझने के लिए ज़रूरी है कि हमें पहले पता हो कि हार्ट का फंक्शन क्या है। हार्ट का फंक्शन बेसिकली ब्लड को पंप करना होता है। नॉर्मली पूरी बॉडी से ब्लड हार्ट में आता है और हार्ट के वेल्व से गुजरकर ये ब्लड फिर लंग्स में और पूरी बॉडी में जाता है। अगर लंग्स में जाने से पहले दिल के जो वेल्व है वो तंग है या दिल में कोई सुराख है तो एक एक्स्ट्रा साउंड प्रोड्यूस हो सकती है, जिसको हम मरमर कहते हैं। अब ये है कि हर तरह की मरमर जो होती है वो किसी बीमारी की वजह से नहीं होती। बहुत सारी ऐसी कंडीशन में हैं कि जिनमें हार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन फिर भी एक एक्स्ट्रा साउंड आ रही होती है, जिसको हम इनोसेंट मरमर या बिनाइन मरमर कहते हैं। और अगर किसी बीमारी की वजह से, किसी डिफेक्ट या सुराख या वाल्व की तंगी की वजह से, तो उसको फिर हम पैथोलॉजिकल मरमर कहते हैं। अब जो इनोसेंट मरमर है या बिनाइन मरमर हैं, वो अगर बच्चे की जो दिल की धड़कन तेज़ रहती है, बच्चे में खून की कमी है और ब्लड तेज़ी से दिल से गुज़रता है, तो वो एक हार्ट साउंड की आवाज़ आ सकती है, जिसको कि हम इनोसेंट मरमर कहते हैं। अब कौन से ऐसे साइन हैं कि या कौन सी ऐसी अलामात हैं जो बच्चे में हों तो हम समझते हैं कि कोई एक डिफेक्ट हो सकता है। इनको हम रेड फ्लैग्स कहते हैं। अगर बच्चा दूध सही तरह से नहीं पी रहा, दूध पीते पीते थक जाता है, उसको पसीने आते हैं या बच्चे का रंग नीला हो जाता है, छाती बार बार ख़राब होती है, छाती का इन्फेक्शन होता है, वज़न नहीं बढ़ रहा, तो ऐसी सूरत में ये चांस है कि बच्चे के दिल में कोई प्रॉब्लम हो सकता है, उसके वेल्व का, उसके सुराख का या दिल की शरियाना का। तो ऐसी सूरत में फिर बच्चे का मुआयना पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट से करवाना चाहिए और एक एकोकार्डियोग्राफी जो है बच्चे की करवा लेनी चाहिए। एकोकार्डियोग्राफी बेसिकली एक दिल का नॉर्मल अल्ट्रासाउंड होता है, जिसमें हम एक प्रॉब के ज़रिए से उस पर जेल लगाकर बच्चे का दिल का मुआयना कर लेते हैं, जिसमें हमें बच्चे की दिल की तस्वीर नज़र आ जाती है कि उसमें किसी वेल्व का प्रॉब्लम तो नहीं है, दिल में कोई सुराख तो नहीं है, शरियानों का कोई मसला तो नहीं है। एकोकार्डियोग्राफी के लिए ज़रूरी है कि जब हम बच्चे को डॉक्टर साहब के पास लेके आएँ तो उसको हल्के फुल्के कपड़े पहनाएं, ताकि उसकी शर्ट रिमूव करने में आसानी हो। और बच्चे चूँकि रो पड़ते हैं तो इसलिए टेस्ट सही तरह से नहीं होता, तो ज़रूरी है कि जब हम बच्चे को लेके आएँ साथ में उसका दूध या फीडर चूसने या शहद चूसने के लिए लेके आएँ, ताकि बच्चा आराम से लेटा रहे और डॉक्टर साहब उसका अच्छी तरीके से मुआयना कर सकें और फिर आपको एक रिपोर्ट दे सकें। अगर बच्चे में कोई हार्ट का प्रॉब्लम हो भी तो खुशकिस्मती से अब पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट मौजूद हैं जो ऐसे दिल की बीमारियों का इलाज कर सकते हैं और बच्चे के जो दिल के प्रॉब्लम होते हैं उनका इलाज करने के बाद बच्चे एक बड़ी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। बहुत शुक्रिया।